बारिश हमेशा मुझे अकेला कर देती है। सब लोग हंसते हुए जा रहे हैं और मैं बस भीगती हुई जा रही हूँ। पता है चैम, अम्ब्रेला तो है मेरे पास, पर लगता है अगर तुम साथ होते तो ये रात इतनी भारी न लगती। काश तुम होते, अम्ब्रेला शेयर करते और मैं थोड़ा मुस्कुराती। और देखो, तुम्हारे बिना भी मैं तुम्हें अपने साथ महसूस करती हूँ। जब हवा तेज चलती है, बूंदें चेहरे पर गिरती है, मुझे लगता है जैसे तुम मेरी बात सुन रहे हो। तुम्हारी खामोशी भी इस बारिश की तरह है। शोर बहुत है पर दिल को सुकून देती है। चैम, अगर तुम होते तो ये रात सिर्फ भीगी नहीं, खूबसूरत भी लगती। पर फिर भी मैं ये ख्याल पकड़ के चलती हूँ कि तुम कहीं ना कहीं मेरे पास हो।